गाइज़ अस्सलाम वालेकुम। सो आज का व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइज़, क्योंकि आज आए हुए हैं मेरे छोटे छोटे बच्चे, प्यारे प्यारे बच्चे मेरे। सो गाइज़ यहाँ पर मैं पढ़ाई कर रही थी, जिसके बीचों बीच मम्मी ने आके मुझसे बोला मेरी थोड़ी सी हेल्प करा दो किचन में, क्योंकि आज मम्मी कर रही हैं फ्रिज साफ़। मतलब मम्मी क्या कर रही हैं गाइज़, मुझे ही करना है अल्टीमेटली। तो गाइज़ यहाँ पे ना मैं वीडियो बनाना भूल गई थी, तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी थोड़ा सा फ्रिज साफ़ कर चुकी हूँ। मैंने इसके सारे शेल्फ्स निकाल के रख दिए हैं बाहर, क्योंकि मम्मी उनको अलग से धोती हैं। एंड उस टाइम के बीच मैं क्या करती हूँ, मैं फ्रिज साफ़ करती हूँ, सब कुछ साफ़ करती हूँ। एंड ये जो सामान मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था जो बाहर पड़ा है, वो सारा फ्रिज का सामान है गाइज़। सो आज मैं कर रही हूँ फ्रिज साफ़। तो आइए देखते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो पतीली में पानी ले लिया है। एक पतीली में साफ़ पानी है और एक पतीली में हमारा सर्फ़ का पानी है, जिससे हम इसको क्लीन करने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो स्पंज होता है ना, जो कि सर्फ़ का पानी है, हम उससे पहले तो स्पंज से अपने फ्रिज को साफ़ करेंगे। मतलब जो भी गंदगी लगी होगी वो स्पंज में आ जाएगी, क्योंकि स्पंज से ना गाइस बहुत अच्छी तरीके से फ्रिज वगैरह, स्लैब वगैरह, किचन की बहुत अच्छी तरीके से साफ़ होती है। वो अपने अंदर सारी गंदगी अब्जॉर्व कर लेता है और मतलब बहुत अच्छे से साफ़ होता है। मतलब मेरी मम्मी तो यही यूज़ करती हैं और मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि आप अपने स्लैब्स के लिए, किचन की और फ्रिज के लिए स्पॉन्ज यूज़ करें, क्योंकि ना इनसे बहुत अच्छी सफाई होती है। तो गाइस सबसे पहले मैंने सर्फ के पानी से फ्रिज को अच्छी तरीके से क्लीन किया है, मतलब कर रही हूँ मैं, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद मैं क्या करूँगी गाइस, दोबारा यही सेम प्रोसेस दोहराऊँगी, लेकिन साफ़ पानी वाले स्पंज से। और दोनों स्पंज मैं अलग अलग यूज़ करूँगी, क्योंकि एक है सर्फ वाला और एक है साफ़ क्लीन वाला। सो गाइज़ दिस इज़ द वन ऑफ द बेस्ट वे टू क्लीन योर फ्रिज। एंड मैं और ये बात कहना चाहती हूँ कि जब भी आप अपना फ्रिज साफ़ करें तो आप इस बात का ध्यान रखें कि उसके अंदर पानी ना जाए, क्योंकि पानी जाता है तो फ्रिज ख़राब हो जाता है। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कुछ लोग तो अपना फ्रिज डायरेक्टली धो देते हैं, लेकिन ये गलती हमें बिल्कुल भी नहीं करनी, क्योंकि फ्रिज जो होता है उसके अंदर पानी चला जाता है, जिसकी वजह से उसकी मशीन जो है काम करना बंद कर देती है, जो कि मेरी मम्मी भी एक बार कर चुकी हैं गाइज़ ये हरकत, और हमारा फ्रिज चलना बंद हो गया था। सो इसलिए आई एम वार्निंग यू पहले से ही कि आप लोग ऐसा गलती ना करें। ये जो ट्रिक है, जिस ट्रिक से मैं और मेरी मम्मी फ्रिज साफ़ करते हैं स्पॉन्ज से, मतलब ये ट्रिक बेस्ट ट्रिक है। इससे ना तो पानी जाता है फ्रिज के अंदर और फ्रिज ऐसे क्लीन हो जाता है जैसे कि हमने उसे धोया है, बहुत अच्छी तरीके से साफ़ होता है। सिर्फ उन्हीं चीज़ों को मतलब धोएं आप जो धुलने लायक हैं, जैसे कि जो शेल्फ्स हैं जो कि निकल सकते हैं, तो उनको धो दीजिए। जैसे कि मैंने मतलब शेल्फ्स निकाले हैं, ऐसे ही आप उनको निकाल के धो दीजिए। लेकिन अपना फ्रिज कभी मत धोइए क्योंकि आप अगर अपना फ्रिज धोएंगे तो उसके अंदर पानी चला जाएगा एंड वो ख़राब हो जाएगा। सो आप ये देख सकते हैं कि मेरा फ्रिज कितना चमक रहा है गाइस, एक एक चीज़ चमक रही है। अभी मैं लाइट खोल के दिखाऊंगी आपको। अब चलिए ऊपर वाला पोर्शन साफ़ करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं ऊपर वाला पोर्शन कितना गंदा हो रहा है। अब हम इसका सामान निकालेंगे सारा एंड इसको क्लीन करेंगे। सो गाइज़ ये जो फ्लावर मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मैंने मदर्स डे पे अपनी मम्मी को दिया था, 5 महीने पहले की बात है जो कि, और मेरी मम्मी ने अभी तक उसको संभाल के रख रखा है। सो यहाँ पे मैं इसका सारा सामान बाहर निकाल रही हूँ, लेकिन मुझसे निकलेगा नहीं, क्योंकि एक हाथ में मेरा कैमरा और एक हाथ से मैं सामान निकाल रही हूँ। तो मैंने मम्मी को बुलाया है, फिर मम्मी मेरी मदद करेंगी। और गाइज़ वो फ्लावर जो मैंने आपको दिखाया था वो मैंने अपने हाथों से फेंक दिया। पता क्यों? इसलिए फेंक दिया क्योंकि वो ना ख़राब हो चुका था, बिल्कुल सड़ गया था। और मेरी मम्मी कह रही थी कि तू फेंक रही है, मैंने तो नहीं फेंका और मत फेंक। मैंने कहा नहीं मम्मी फेंक दो, कोई बात नहीं, तुमने संभाल के रखा, दिस इज़ व्हाट ऑल मैटर्स। तो गाइज़ ये आइस पैक है, ये बहुत काम में आते हैं, तो अपने घर में रखने चाहिए। ओहो हाँ, ये गाइस पता है इसका क्या हुआ था, ये ना शिफ्टिंग के दौरान ना ये निकल के गिर गया होगा और हमें पता भी नहीं था, तो फिर मैंने इसको फिक्स किया। देख सकते हैं आप मेरा चमत्कार। ये देखिए मैंने क्या ज़बरदस्त तरीके से फ्रिज को क्लीन किया है, क्या शाइनिंग आ रही है, माशाल्लाह माशाल्लाह। गाइस देखिए कितना साफ़ हो गया है फ्रिज, कितना अच्छा लग रहा है फ्रिज।
कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा तरीका कैसा लगा फ्रिज साफ़ करने का। तो यहाँ पर मम्मी सब चीज़ों को अलग अलग कर रही हैं, मतलब कौन सी चीज़ें फ्रिज के अंदर दोबारा जाएंगी और कौन सी चीज़ें कूड़े में जाएंगी उन चीज़ों को। यहाँ पे हमारा किचन बहुत गंदा हो रहा है गाइस, क्योंकि सारा फ्रिज का सामान बाहर पड़ा है। अब हम इसको एक एक करके एक सामान को वापस अंदर फ्रिज में लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हम इसमें शेल्फ्स लगाएंगे, जो कि मैं आ गई हूँ लगाने के लिए। यस, अब गाइज़ ये वाला जो शेल्फ में लेने गई हूँ ना गाइज़, इसको लगने में बहुत देर लगी थी, क्योंकि पता है मैं ना भूल गई थी कि फ्रंट साइड कौन सी और बैक साइड कौन सी, और इसको लगने में बहुत देर लग गई थी। देखना फाइनली लग जाएगा, अब ये लग गया। हाँ तो गाइज़ यहाँ पर हम सब चीज़ों को अच्छे तरीके से साफ़ करके दोबारा फ्रिज के अंदर रख रहे थे। तो यहाँ पे हम लोग अपनी सबसे पहले बॉटल साफ़ कर रहे हैं और फिर एक एक करके सारी चीज़ें रखेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ आगे। तो गाइज़ यहाँ मेरे बच्चे आ गए हैं, आप देख सकते हैं कितने पाले लग रहे हैं, मतलब छोटे बच्चे। ओ मेरा टिन्नू गाइज़, मीट टिन्नू, शी इज़ माई टिन्नू बेबी गर्ल। आप मिल सकते हैं इनसे, कितनी पाली लग रही हैं। और यहाँ पे मेरे छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं गाइस। आज इनका आखिरी दिन है हमारे घर में, क्योंकि जा रहे हैं आज। सो इसलिए पापा इनको इस वाले फ्लैट पे ले आए थे, क्योंकि हमारी सारी बिल्लियाँ दूसरे वाले फ्लैट पे हैं हमारे। सो यहाँ पे आज उनका आखिरी दिन है गाइस। तो ये मेरे बच्चे आए हुए थे, तो ये मस्ती कर रहे थे, तो मैंने इनकी वीडियोज़ बना ली। कितने प्यारे हैं गाइस, ये सारे पर्शियन हैं, मैं आपको बता देती हूँ पहले से। और हमारे पास बहुत सारी पर्शियन कैट्स हैं, लेकिन इस वाले फ्लैट पे हम लेके नहीं आए उनको, दूसरे वाले फ्लैट पे हैं वो। और यहाँ पे ये मस्ती कर रहे हैं गाइस। मैंने इनको पेपर बॉल बना के दे दी थी और उससे ही खेल रहे हैं ये लोग। सो गाइस यहाँ पर मेरी मम्मी, मैंने आपको बताया था कि सब चीज़ें साफ़ करके रख रही हैं, तो यहाँ पे वो वही कर रही हैं अगेन। सारी चीज़ें दोबारा से क्लीन करके मम्मी फ्रिज के अंदर प्लेस कर रही हैं। One eternity later. फ्रिज क्लीन हो चुका है अंदर बाहर सब तरफ से। अब आपको मैं दिखाती हूँ मेरी मेहनत। ये देखिए कितना क्लीन कर दिया है मैंने गाइज़, ये मेरा कमाल है गाइज़। थैंक यू, मुझे पता है आप लोग मेरी तारीफ़ कर रहे हैं, थैंक यू, मैंने एडवांस में कह दिया। So, ये आप देख सकते हैं, ये सब चीज़ें हमने इसके अंदर अच्छी तरीके से प्लेस कर दी हैं अपनी अपनी जगह पे। सो आज का ये व्लॉग यहीं पर हम ख़त्म करते हैं गाइज़। ये बिल्कुल अच्छी तरीके से हमने अपना फ्रिज साफ़ कर लिया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और हमारी साफ़ सफाई आपको पसंद आई हो गाइज़। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ गाइज़। मेरी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। बाय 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 बाय।